अस्सलाम वालेकुम। मैं सरफराज आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। आज की मैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे आपका एक टैब है जहाँ जहाँ पे आप ये देखेंगे डाटा का। तो आई थिंक मैं इसको सही प्रोनाउंस कर रहा हूँ या नहीं कर रहा, मुझे एग्जैक्टली इसकी प्रोनाउंसिएशन नहीं पता, लेकिन ये डायरेक्ट का ऑप्शन है। आप इस पे अगर क्लिक करेंगे तो फिर क्या है कि ये देखिए ऑन हो जाता है, लेकिन आपके फ़ोन में कोई सिंपली कोई इफेक्ट शो नहीं कर रहा कि आपको पता चले कि ये किस लिए। तो आपके फ़ोन में अभी हार्ट 8 इनफ्लिक्स हार्ट 8 यूज़ कर रहा हूँ, तो उस इनफ्लिक्स हार्ट 8 में तो मस्ट होगा सेम मॉडल में, लेकिन बहुत सारे बाकी मॉडल में भी ये हो सकता है। और आपके फ़ोन में ये है तो इसका कोई कोई ना कोई तो यूज़ होगा। तो आपके फ़ोन में अगर है तो फिर आपको उसको यूटिलाइज करना चाहिए, आपको कुछ बेनिफिट ही देता होगा। तो मैं आपको यूज़ करके बताता हूँ। मैं यहाँ से एक प्ले कर देता हूँ। ओके, अब मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, फिर मैं इसको ऑन करके प्ले करता हूँ, चेक करिएगा। कोई हाथ समझ नहीं आ रही, मैं अब ये सॉन्ग प्ले करता हूँ, फिर मैं इसको ऑफ ही करता हूँ, ऑन भी करता हूँ, आप चेक करिएगा। शायद आप यहाँ पे नोट ना कर पाएंगे इस मतलब इससे क्या मतलब इसके क्या अफेक्ट हो रहा है। तो अगर आप इसको ऑफ करके साउंड प्ले करेंगे तो उसकी क्वालिटी बहुत लो होती है। तो अगर आप इसको ऐसे करेंगे, जब ये ग्रीन हो जाता है तो मतलब ये ऑन है, तो इसकी साउंड की क्वालिटी बहुत इम्प्रूव हो जाती है। आप इसको ट्राई करके देख सकते हैं अगर आपके फ़ोन में है। अगर नहीं भी आपको सामने से मिल रहा तो आप यहाँ पे सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पे सेटिंग में जाके सर्च कर सकते हैं। तो आपके अगर फ़ोन में हुआ तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा, और आप इसको मतलब ट्राई करके एक बार कम से कम देखें, आपको पता चलेगा कि ये साउंड की क्वालिटी को कितना बेहतर करता है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी।